क्या तुमने कभी सोचा कि तार पे बैठे पंछियों को करंट क्यों नहीं लगता? और यही अगर तार हम लोग छू लें तो देखो, अगर मैं तुम्हें 2 ग्लास दूं और बीच में एक रॉड लगा दूं तो आप देखोगे कि दोनों तरफ पानी बराबर हो जाएगा। और अगर किसी तरह पानी को आधा बढ़ा दिया जाए तो पानी दूसरी तरफ चला जाएगा बराबर होने के लिए। तो इसी तरह जब हम करंट और जमीन दोनों को छूते हैं तब हमें करंट लगता है। क्यों? क्योंकि करंट को बड़ी जगह चाहिए फैलने के लिए। और जब पंछी दोनों पैर तार पे रखते हैं तो करंट को लगता है कि घूम फिर के हमें तार में ही तो जाना है, इसलिए वो सीधा सीधा चला जाता है और बिना पंछियों को करंट लगे आगे बढ़ जाता है।